कभी कभी अल्लाह आपको सिर्फ इसीलिए टूटने देता है ताकि आपके दिल में लोगों से जो जुड़ी सारी उम्मीदें हैं वो भी टूट जाएं, ताकि आपकी उम्मीद और जो निगाहों का रुख है वो वापस अल्लाह की तरफ हो जाए, ताकि आप वापस अपने उसी एक अल्लाह की तरफ रुजू करें। इसीलिए ये जो टूटा दिल होता है ना, कहते हैं कि उससे शिकवे नहीं करने चाहिए। उसकी वजह आपको बताता हूँ क्यों है। उसकी वजह ये है क्योंकि टूटे जो दिल होते हैं ना वो सिर्फ अल्लाह से जुड़ने से ही जुड़ते हैं। क्योंकि ज़ख्मी दिलों पर मरहम रखना जो है ना वो लोगों को नहीं, मेरे अल्लाह को आता है, और ये काम मेरे अल्लाह से बेहतर कोई नहीं कर सकता। अल्लाह के फ़ैसले कभी भी हमारी अकल के पैमाने पर पूरे नहीं उतरते। आप अपनी ज़िंदगी में आजमा के देख लीजिए।